हेलो गाइस, रात के बज रहे हैं 11 और मौसम का हाल देखिए आप। कितनी भयानक बिजलियाँ कड़क रही हैं। ये देखिए, लाइव है, कोई लाइट नहीं है, बिजली कड़क रही है। बिजली बड़ी भयंकर, देखिए बिजली कड़क रही है, बाप रे। ये देखिए आप, ये इससे भयानक बिजली आज तक नहीं कड़की होगी। उसके बाद उन्होंने भयंकर आधी तूफान, ये देखिए आप, ये बाप रे, कितना भयानक लग रहा है इसका रूप, रुद्र रूप है ये देखो, ये देखो कितना भयानक लग रहा है। तो कहीं बिजली मेरे ऊपर ना कड़क जाए, कितना भयंकर लग रहा है। ओ बाप रे, ये देखो, ये देखो, ये देखो, अभी थोड़ी देर में बारिश पड़ने वाली है और अब भयंकर वाली है। इतना विशाल ये निकल रही है, बिजलियाँ कड़क रही हैं दबा के। पता नहीं कैसा हो गया है मौसम। ये देखो, ऐसा लग रहा, ये देखो गाइस, कितनी भयंकर बिजली कड़क रही है। ऐसा लग रहा है भयंकर धरती ना फट जाए कहीं। बाप रे, ऐसा साउंड पहली बार सुना है मैंने, इतना भयंकर साउंड ये। ये देखो आप, क्या भयंकर साउंड है। पता नहीं क्या हो रहा है ऊपर। ओके गाइस, मिलते हैं फिर, इसे अपलोड करता हूँ मैं, देखना आप सभी लोग। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग, लव यू ऑल। ओके देन बाय, कहीं मेरे ऊपर ना गिर जाए। ओके बाय बाय, मैं छुप जाता हूँ अंदर। सी यू, टाटा, लव यू ऑल, बाय बाय।